ऐसा इस लड़के ने क्या बना दिया जिसकी वजह से इसने अपनी नौकरी ठुकरा दी। असल में दोस्तों, यह लड़का एक लकड़ी की फैक्ट्री में काम करता था और यह लकड़ियों से छोटी मोटी चीजें बनाता रहता था। लेकिन एक दिन लकड़ी की फैक्ट्री में अंबानी जाता है और इस लड़के से कहता है, अगर तुमने मुझे लकड़ी से ऐसी चीज बना दी जिसको देकर मैं अपनी पत्नी को इम्प्रेस कर सकूं, तो मैं तुमको पूरे 1 करोड़ रुपए दूंगा। अंबानी की बात सुनकर यह लड़का सोच में पड़ जाता है कि अंबानी की पत्नी के लिए ऐसी क्या चीज बनाओ उसकी पत्नी इम्प्रेस हो जाए। अब कुछ देर सोचने के बाद लड़के के मन में एक ख्याल आता है और अपने काम पर लग जाता है। सबसे पहले तो यह लड़का लकड़ी को कुछ इस प्रकार से काट देता है और इसके नीचे वाले हिस्से को चिकना करने के लिए अच्छे से घिस देता है और उसके ऊपरी भाग को भी स्मूथ कर देता है। अब ये ऐसी चीज बनने वाली है जो आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। अब उसको देखने से पहले अपने पापा से प्यार करने वाले इस वीडियो को लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, लास्ट में इस लड़के ने पटरे वाली चप्पल बना दी।